अगर ये नहीं होता तो क्या ये होता। तो इधर आइए, ये मेरा एक अपराजिता का पौधा लगा हुआ है और आप देख सकते हो कि ये फूलों से भरा हुआ है। इसमें जो फूल आता है ना वो डबल पेटल्स में आता है। इस पौधे को हमने 12 इंच के मिट्टी के गमले में लगाया था, लेकिन हमें बताना था आप लोग को कि अपराजिता के पौधे से अगर हमें कंटिन्यूअसली फ्लावर्स चाहिए तो इसके लिए एक काम है जो हमें डेली बेसिस पे करना है। लेकिन अगर किसी के पौधे में फूल ही नहीं आ रहा है तो सबसे पहले पौधे को 4-5 घंटे की धूप मिले वहां पे रखिए। उसके बाद पौधे का जो सिर है ऊपर से उसे थोड़ा सा कट कर दीजिए। फिर फर्टिलाइजर में आप कंपोस्ट दे सकते हो, अगर दे रखा है आपने तो बनाना पील फर्टिलाइजर दे के देखिए। इसके अलावा सीवीड एक्सट्रैक्ट और कौन सी बातें हैं जिसे करने से हमें कंटिन्यूअसली फ्लावर्स मिलेगा अपराजिता से, तो वो काम हम कर रहे हैं। हाँ, डेली बेसिस पे